सर्दियों का मौसम है, गले में खारिश, खांसी आना या बलगम बनना, ये एक आम बात है। अगर आप इसको घर बैठे सही करना चाहते हैं तो ध्यान से देखिए, इस तरफ और इस तरफ हल्का हल्का तेल लगाते हुए दोनों हाथों में आप इनको अच्छी तरह यहाँ पर ऐसे मालिश करें तो आपकी गले की खराश, तेल जरूर लगाएं, तेल लगाएंगे तो स्लिपरी हो जाएगा, आपका आराम से ये पॉइंट हो पाएगा। और जो दूसरा पॉइंट है, तो दूसरा पॉइंट आपने यहाँ पर इस प्रकार यहाँ पर तेल लगाते हुए आपने अच्छी तरह इसको ऐसे मालिश करनी है और निता प्रति सुबह दोपहर और शाम 50-50 टाइम करेंगे। गले में खारिश, जुकाम या खांसी आना ये आपकी बिल्कुल सही हो जाएगी। एक्यूप्रेशर के साथ जुड़े, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।